तबीयत गंभीर है। उनका गनशॉट का नाम परवेश है, 27 ईयर ओल्ड है। वो दारिया नगर से आया। उनको रात को 10 बजे गोली लग गया। हमारा हॉस्पिटल में 11 बजे आया। उनका गोली तो लेफ्ट थाई में लग गया, बट वो गोली उधर का राइट साइड में, राइट थाई में आ गया। अभी उनका बीपी कम होता, इसलिए पेशेंट को थोड़ा स्टेबल करके उसके बाद ऑपरेशन करके निकाल देंगे। पेशेंट अभी आईसीयू में एडमिट है, अभी अंदर ही है, राइट साइड ऑफ द थाई पे। कितनी गोली थी मैम? एक ही गोली। हाँ भैया, मतलब हम बैठे थे तो मुझे पता ना थी क्योंकि हमारे गाँव में लाइट ना आ रही उस दिन, पहले तो फॉल्ट कोई लाइट में। जैसे मैं हल्का सा खोसा तो बोला हाँ भाई तुम वो देख के खोसो। मैंने कहा भाई ना मैं ना तो देख के खोसो, नहीं तो बदमाश मैंने ना मैं ना कह रहा कुछ भी। इतने में फायरिंग कर दी। कुल कितने लोग थे आप? 4 थे। जो फायरिंग करने वाला था वो कौन था? वो थोड़े मोहल्ले का ही है, जयवीर और फगुल्लू। ठीक, आपके कितने गोली लगी? एक लगी मेरे। अब ठीक हो? अभी तक ऑपरेशन ना हुई। चलो ठीक। क्या नाम है, क्या हुआ आपके साथ? परवेश भटाना मेरा नाम। हम वहाँ पर घर के पास ही छोटे से लूडो खेल रहे बच्चे हैं, तो ड्रिंक कर खाया तो क्या लगा ये क्या कर रहे हो? मैं क्या लगा लूडो खेल रहा हूँ। क्योंकि बोला भाई पहले मैंने तो कहा तो बदमाश की तो पहले बोलो। हमें पता नहीं वहाँ पिस्टल, हम तुरंत पिस्टल चला दी। जो पहले तो मेरी लगी गोली साइड में, थोड़ी सी भीत की साइड में एकदम गिर गया। दूसरी गोली एक लड़का और पुष्पेंद्र नाम को वाके मत धोखा हमारी कमर पर, ठीक है। वो नीचे को बैठ हुए एकदम उसका लगी लो। तीसरी गोली उसने भीत के ऐसे करके ऐसे मारनी चाहिए मेरे, तो मैं और थोड़ा सा कड़वा ठोकूँ, मेरी साइड में ऐसे लगी छाती की साइड। चौथी और पाँचवीं ऊपर को हवाई फायरिंग करी थी। कुल कितनी फायरिंग हुई थी? 4 दिन 5 हुई थी। अच्छा, कुछ ना हुआ था ना? थाना जारचा के दयानगर गांव में प्रशांत नामक व्यक्ति अपने दोस्तों के साथ लूडो खेल रहा था। उधर से जयवीर नामक व्यक्ति गुजरा तो प्रशांत ने खांसने की बात की, तो उस पे जयवीर से उसका कुछ वाद विवाद हुआ कि भाई मैं देख के क्यों खांस रहे हो तुम। और इसी दौरान जयवीर ने फायर आर्म से उसके ऊपर प्रहार किया, जिसे गोली उसकी जान में लगी है। कैलाश हॉस्पिटल में एडमिट है, खतरे से बाहर है, इलाज चल रहा है। अभियोग पंजीकृत किया जा चुका है। अभियुक्त की शीघ्र ही गिरफ्तारी कर ली जाएगी।